अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर अली अफसर और आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। आज हम बात करेंगे एक ऐसे मसले पर जो हर दूसरे शख्स को परेशान करता है, यानी सर्दी, खांसी और बुखार। क्या आप भी मौसम बदलते ही बीमार पड़ जाते हैं? क्या आप बार बार की दवाइयों से थक चुके हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको बताऊंगा इसकी अलामात, असबाब, एहतियाती तदाबीर और सबसे बढ़कर होम्योपैथी में इसका आसान और मौसर इलाज। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। सबसे पहले जानते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि आप सर्दी, खांसी और बुखार की लपेट में आ चुके हैं। इसकी कुछ खास अलामात जैसे जिस्म का दर्जा हरारत बढ़ जाना, अक्सर सर्दी लगने के साथ बुखार होना, खुश्क या बलगम वाली खांसी जो गले और सीने में तकलीफ का बायस बने, निगलने में दुश्वारी या गले में मुसलसल जलन महसूस होना, नाक का बहना या बंद होना, सांस लेने में दुश्वारी, बुखार के साथ पट्टों और जोड़ों में दर्द, शदीद कमजोरी महसूस होना, हल्का या तेज सर दर्द जो बुखार के साथ हो, बार बार छींके आना, ये इसकी जो कुछ खास इलामात हैं। आखिर ये बीमारी होती क्यों है? इसके अहम असबाब क्या हैं? दोस्तों, ज़्यादातर सर्दी, खांसी और बुखार वायरस की वजह से होते हैं, जैसे कि आम जुकाम, कॉमन कोल्ड वायरस जो है उसकी वजह से होती है, या इन्फ्लुएंजा फ्लू का वायरस इसका सबब बन सकता है। अचानक दर्जा हरारत का बदलना, खास तौर पर सर्दी से गर्मी या गर्मी से सर्दी में जाना, भीगे हुए रहना, तेज ठंडी हवा लग जाना, और सबसे बढ़कर कमज़ोर जो आपका मुदाफ़ाती निज़ाम है। अगर आपका जिस्म बीमारियों से लड़ने की ताकत नहीं रखता तो आप आसानी से इससे मुतासर हो सकते हैं। इसी तरह जरासीम का फैलाव भी इसका सबब बनता है। इसके मरीज़ के खांसने और छींकने से इसकी जरासीम जो है हवा में फैल कर दूसरे लोगों में मुंतकिल हो सकते हैं। इसके साथ धुआं, गर्द व गुबार, आलूदगी भी इसका बायस बन सकती है। दोस्तों, एहतियात जो है इलाज से बेहतर है। चंद आसान तदाबीर अपना कर आप इस मर्ज से बच सकते हैं। अपने हाथ बाकायदगी से, खास तौर पर बाहर से आने के बाद, साबुन और पानी से अच्छी तरह धोएं। रश वाली जगहों पर मास्क ज़रूर पहनें। अगर कोई बीमार है तो उससे एक ख़ास महसूस फासला रखें। मौसम के मुताबिक गर्म कपड़े पहनें और ठंडी हवा से बचें। सेहतमंद ग़िज़ा, फल, सब्जियाँ और ख़ास तौर पर विटामिन सी से भरपूर ग़िज़ा खाकर आप अपने मुदाफ़ाती निज़ाम को जो है वो मजबूत कर सकते हैं। गर्म मशरूबात, गर्म चाय, काफ़ी, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल करें। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ ताकि जिसमें पानी की कमी ना हो। अब आते हैं सबसे अहम ऐसे की तरफ। होम्योपैथी इस मामले में बहुत मौसर है। ये बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के आपकी बीमारी को जड़ से ख़त्म कर सकती है। अब मैं आपको बताऊंगा चंद बेहतरीन होम्योपैथिक अद्वियात जिनके इस्तेमाल से आप सर्दी, खांसी और बुखार से बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के निजात हासिल कर सकते हैं। इन दुआओं में से आप अपने जिस्म में पाई जाने वाली इलामात के मुताबिक दवा मुंतखब कर सकते हैं। इनमें सबसे पहली दवा है आर्सेनिक एल्बम। अगर आपको बेचैनी के साथ सर्दी लगती है, रात को इलामात बढ़ जाती हैं और आप थोड़ा थोड़ा पानी बार बार पीते हैं, तो आर्सेनिक एल्बम के 10-10 कतरे दिन में 3 से 4 मरतबा आधे कप ताज़ा पानी में मिलाकर 2 से 3 हफ्ते तक इस्तेमाल करें। दूसरी दवा है बेलाडोना। अगर बुखार अचानक और तेज़ हो जाए, चेहरा सुर्ख और जिल्द गर्म हो, गले में शदीद दर्द हो, तो बेलाडोना 30 के 10-10 कतरे दिन में 3 मरतबा आधे कप पानी में मिलाकर 2 से 3 हफ्ते तक इस्तेमाल करें। तीसरी दवा है ब्रायोनियम। अगर खांसी खुश्क और दर्दनाक हो, मरीज को हरकत करने से तकलीफ बढ़ जाए और प्यास ज़्यादा लगे, तो ब्रायोनिया अल्बा 30 के 10-10 कतरे दिन में 3 मरतबा आधे कप पानी में मिलाकर 2 हफ्ते तक इस्तेमाल करें। आपको इससे काफ़ी अफाका मिलेगा। अब चौथी दवा है एकोनाइट नेप्लस। बीमारी का आगाज़ अचानक ठंड लगने के बाद हो, बेचैनी हो और मरीज़ मौत के खौफ का इजहार करे, तो एकोनाइट 30 के 10-10 कतरे दिन में 3 मरतबा आधे कप पानी में मिलाकर 2 हफ्ते तक इस्तेमाल करें। पांचवी दवा है
پیاس نہ لگے، جسم میں درد اور سستی ہو، اس صورت میں جلسیمیم 30 کے 10 قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھے کپ پانی میں ملا کر 2 سے 3 ہفتے تک استعمال کرنے سے آپ کو مکمل افاقہ مل جائے گا۔ دوستو، یہ تھی سردی، کھانسی اور بخار کے بارے میں مکمل معلومات۔ صحت سے متعلق آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو نیچے کمنٹس میں ضرور پوچھیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ شیئر کریں، اور صحت سے متعلق ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ اگلی بڑی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔